वेलकम टू एन इंग्लिश नॉट। हाउ आर यू डूइंग? कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ। थोड़े दिन पहले बीमार थी और तब मैंने सोचा था कि हेल्थ प्रॉब्लम्स के ऊपर एक लेसन बनाऊंगी और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ 60 इंग्लिश सेंटेंसेस जिससे आप इंग्लिश में बातें कर सकते हैं हेल्थ प्रॉब्लम्स के बारे में। आपको अगर कोई छोटी मोटी बीमारियाँ हों या किसी और को कोई छोटी मोटी बीमारियाँ हों तो आप इंग्लिश में हेल्थ प्रॉब्लम्स के बारे में बात कर सकते हैं ये वीडियो देखने के बाद और ये इंग्लिश सेंटेंसेस प्रैक्टिस करने के बाद। मैं हर एक सेंटेंस पहले हिंदी में बोलूँगी, फिर दो बार इंग्लिश में बोलूँगी। इंग्लिश वाला सेंटेंस आपको दोहराना है जिससे आपकी इंग्लिश बोलने की प्रैक्टिस हो। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। Of course, I am Rashmi from an English nut. Let's get started. मुझे गैस हो गई है। I have a bloated stomach. I have a bloated stomach. मुझे सर्दी हो गई है। I have caught a cold. I have caught a cold. मेरे सिर के एक भाग में 30 मारने वाला दर्द हो रहा है। I have a throbbing pain on one side of the head. I have a throbbing pain on one side of the head. मुझे कम नींद आ रही है या मुझे सोने में मुश्किल हो रही है। I have trouble sleeping. I have trouble sleeping. ये अकड़ी हुई गर्दन से मुझे बहुत दर्द और तकलीफ हो रही है। The stiff neck is causing me a lot of pain and discomfort. The stiff neck is causing me a lot of pain and discomfort. मेरे गले में खराश है। I have a sore throat. I have a sore throat. सिर के पिछले भाग में मुझे हल्का हल्का सा दर्द हो रहा है। I feel a dull ache at the back of my head. I feel a dull ache at the back of my head. मुझे 102 डिग्री बुखार है। I am running a fever of 102 degrees. I am running a fever of 102 degrees. ये गोली ले लो, तुम्हारा बुखार उतर जाएगा। Take this pill and your fever will come down. Take this pill and your fever will come down. डॉक्टर ने कुछ दवाइयाँ लिख के दी हैं। The doctor has prescribed several medicines. The doctor has prescribed several medicines. मेरी कमर में मोच आ गई है। I am seized by a spasm in my back. I am seized by a spasm in my back. उसके शरीर पर जो फोड़े हुए हैं उससे उसे खुजलाहट हो रही है। The boils on his body are very itchy. The boils on his body are very itchy. उसे एसिडिटी है। He is suffering from acid reflux. He is suffering from acid reflux. मैंने दवा खा ली है या मैंने दवा ले ली है। I have taken the medicine. I have taken the medicine. एक्सरे बता रहा है कि फ्रैक्चर हुआ है। The X-ray revealed a fracture. The X-ray revealed a fracture. मुझे भयानक सर दर्द हो रहा है। I have a severe headache. I have a severe headache. तुम्हारी बीमारी के लक्षण क्या हैं? What symptoms do you have? What symptoms do you have? मुझे सांस नहीं आ रही है। I am short of breath. I am short of breath. बहुत चिल्लाने की वजह से उसका गला बैठ गया था। Her voice was hoarse from shouting. Her voice was hoarse from shouting. कल रात मुझे मच्छरों ने बहुत काटा। I got a lot of mosquito bites last night. I got a lot of mosquito bites last night. मेरी नाक बंद हो गई है। I have a blocked nose. I have a blocked nose. ये आप कह सकते हैं। My nose is stuffy. My nose is stuffy. सिर पर चोट लगने के बाद वह चंद मिनटों के लिए बेहोश हो गई। After she hit her head, she was unconscious for several minutes. After she hit her head, she was unconscious for several minutes. मुझे लगातार छींकें आ रही हैं। मुझे बहुत चिड़चिड़ाहट हो रही है। I am sneezing constantly. I feel so irritated.
आई एम स्नीजिंग कॉन्स्टेंटली, आई फील सो इरिटेटेड। कल सुबह 10 बजे उसकी छाती में बहुत दर्द हो रहा था। ही हैड सीवियर चेस्ट पेन यस्टरडे मॉर्निंग एट 10। ही हैड सीवियर चेस्ट पेन यस्टरडे मॉर्निंग एट 10। वो साइकिल से गिर गई और उसे हाथ में चोट आई। She fell off the cycle and suffered an injury to her arm. She fell off the cycle and suffered an injury to her arm. खाते वक्त अचानक ही मैंने अपना होंठ काट लिया। I accidentally bit my lip during eating. सौभाग्य से मांसपेशियों में जो ऐंठन थी वो ज़्यादा देर नहीं चली। Fortunately, the muscle spasm didn't last too long. मेरा पेट दुख रहा है। I have a stomachache. मेरा पैर सुन्न हो गया है। My leg has gone numb. मुझे कब्ज की समस्या है। I am suffering from constipation. मुझे धूप से एलर्जी है। धूप में जाते ही मुझे चकत्ते या लाल निशान निकल आते हैं। I am allergic to the sun. I get rashes when I go out in the sun. मेरी दादी माँ नानी माँ के घरेलू नुस्खे हमारी बहुत सी बीमारियाँ ठीक करते हैं। My grandma's home remedies help us deal with a lot of illnesses. मेरा जी मचल रहा है या मुझे उल्टी जैसा हो रहा है। I feel nauseous. मैं अस्वस्थ महसूस कर रहा हूँ या मेरी तबीयत ठीक नहीं है। इसके लिए दो वाक्य हैं। I am feeling a bit under the weather. या आप कह सकते हैं I am not feeling well. गर्मा गर्म कॉफ़ी पीने की वजह से मेरी जीभ पर फफोले हो गए। The hot coffee left blisters on my tongue. मेरे दांतों में दर्द है। मैं खाना ठीक से चबा नहीं पा रहा। I have a toothache. I can't chew the food properly. उसके बाएं पैर में अचानक ही ऐंठन आ गई। She had a sudden cramp in her left leg. पूरा दिन खड़े रहने की वजह से उसके पैरों में सूजन आ गई थी। Her legs had got swollen from standing up all day. मुझे चक्कर आ रहे हैं। I feel dizzy. या आप कह सकते हैं I feel lightheaded. उसके होंठ फट गए थे। Her lips were chapped. उसे अस्पताल में होश आ गया। She recovered consciousness in the hospital. मेरे मुंह में छाला हुआ है, इसलिए मैं सिर्फ फीका खाना खाती हूँ। I have an ulcer in my mouth, so I eat only bland food. मेरी एलर्जियाँ मुझे परेशान कर रही हैं। My allergies are killing me. मुझे बुखार है। मुझे कुछ भी खाने को मन नहीं कर रहा। I have a temperature. I don't feel like eating anything. पूरा बदन दर्द कर रहा है। I ache all over. हमने प्रार्थना की कि वो स्वस्थ हो जाए। We prayed she would recover from illness. तुम्हें डॉक्टर को दिखाना चाहिए। You should see a doctor. उसकी नाक बह रही है।
He has a runny nose. मैंने जिम में बहुत कसरत की, अब मेरी मांसपेशियों में दर्द हो रहा है. I worked out a lot in the gym. My muscles are sore. बर्फ पर फिसलने से उसके पैर में फ्रैक्चर आ गया. She suffered a fracture in the leg when she slipped on the ice. घाव पर पट्टी लगाने से पहले उसे अच्छी तरह से साफ करें. Cleanse the wound thoroughly before you bandage it. ये काढ़ा पीने से तुम्हारी सर्दी ठीक हो जाएगी. This decoction will cure your cold. मेरे पेट से गुड़ गुड़ आवाज़ आ रही है. My stomach is growling. पिछले एक घंटे से उसे लगातार हिचकियाँ आ रही हैं. She is suffering with constant hiccups for the last one hour. मैं जब सीढ़ियाँ चढ़ती हूँ तब मेरे घुटने दर्द करने लग जाते हैं. My knees ache when I climb the stairs. धूल की वजह से मुझे खांसी हो गई थी. The dust made me cough. मैंने कल दांत के डॉक्टर की अपॉइंटमेंट ली है. I have an appointment with the dentist tomorrow. पीठ दर्द कम करने के लिए तुम गर्म सेक का उपयोग कर सकती हो. You can use a warm compress to relieve back pain. खांसते या छींकते समय अपना मुंह ढक लो. Cover your mouth when you cough or sneeze. मुझे दस्त हो रहे हैं. I am taken with diarrhea. मेरी उंगली सूज गई है. My finger is swollen. फ्रेंड्स, दैट्स द एंड ऑफ द लेसन. उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा. ये वीडियो ज़रूर से लाइक करें और शेयर करें. स्टे हेल्दी, कीप प्रैक्टिसिंग. लर्न इंग्लिश क्लियर कट. डू सब्सक्राइब टू एन इंग्लिश नॉट. थैंक यू सो मच.